ये लड़की अपने ही बॉयफ्रेंड के साथ अपने घर में एक कपड़े में गहने रखकर पेट पर कपड़ों से ढक लेती और इस घर की नौकरानी सब कुछ चुपके से देख रही। तभी दरवाजे पर बैल बजने की आवाज आती। उसके बाद ये लड़की अपने आशिक को कहती है, मेरा पति आ गया, तुम जल्दी से छुप जाओ। इस लड़की का पति आने के बाद तुरंत इस घर की नौकरानी आती है और अपने साहब से कहती है, साहब मालकिन के कमरे में कोई लड़का था, मैंने अपनी आंखों से देखा है, जो बजरंगबली को मानता है। वह कमेंट में जय श्री राम लिखेंगे और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत। नौकरानी की बात सुनकर इस लड़की का पति कमरे में इधर उधर ढूंढने लगता है और जब लड़की का आशिक भागने लगता है तो इस लड़की का पति लड़के को भागते हुए देख लेता है और उसके बाद आपको पता ही है इसका पति लड़की को घर से निकाल देता है।